Hello friends, what's up? I am Satyanarayan. I'm a 2019 batch IPS, and in this video we will discuss about a very important topic, that is critically endangered bird species in India. So you all know, we also discussed in the previous video that this list of critically endangered birds and animal species is published by IUCN, International Union for Conservation of Nature, and it publishes a book called Red Data Book or Red List. So in that book, the mention of all these critically endangered species and critically endangered animals as well as birds is found. Okay. First of all, in this category is Gerdonsis cursor. Okay. So this is a nocturnal bird, यानी कि ये रात्रि में विचरण करने वाला bird है, and it is found only in the northern part of state of Andhra Pradesh in peninsular India. Okay. So just remember this keyword, Andhra Pradesh. Okay. It is a flagship species of the extremely threatened scrub jungle. So this is a critical concept. What is a flagship species? So flagship species ऐसी species होती है कि जिसके species के नाम पे जो है वो अपन उस पूरे ecosystem को जान सकते हैं. For example, जो grassland ecosystems होते हैं उसकी हम flagship species जो है वो tiger को कह सकते हैं. So for example, this Gerdonsis cursor is a flagship species of scrub jungle, okay, extremely threatened scrub jungle. Next, this species was considered to be extinct until it was rediscovered in 1986. So 1986 तक इसको जो है वो extinct माना जाता था, but after that it was seen और उसके बाद में जो है इसको critically endangered की category में डाल दिया गया है. इसका habitat जो है that is undisturbed scrub jungle, यानी कि जो झाड़ियों वाले जो जंगल होते हैं, scrub यानी कि जो छोटी झाड़ियाँ वगैरह जो होती है, उन जंगलों में open areas के साथ जो है वो पाए जाते हैं. और इसका अगर डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, इट इज फाउंड ओनली इन द स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश. और जो थ्रेट्स हैं दैट इंक्लूड क्लियरिंग ऑफ द स्क्रब जंगल, क्रिएशन ऑफ न्यू पास्चर्स फॉर लाइक एनिमल रेयरिंग, ग्रोइंग ऑफ ड्राई लैंड क्रॉप्स, इलीगल ट्रेडिंग ऑफ बर्ड्स, प्लांटेशन ऑफ एक्सोटिक ट्रीज, क्वेरिंग एंड कंस्ट्रक्शन ऑफ द रिवर कैनल्स. ओके, सो दीज आर ऑल द थ्रेट्स टू Gerdonsis cursor. So as you can see in this picture, this is a very beautiful but very small bird which is critically endangered. So just remember this name, Gerdonsis cursor. So the next one is the forest owlet. So it has been lost for more than a century. लगभग 100 सालों से जब वो खो गया था, but after 113 years it was rediscovered in 1997. And it has then reappeared on the list of Indian birds. Okay, so इसका जो habitat है that is particularly dry deciduous forest. So जहाँ पे जो है वो पर्णपाती वन पाए जाते हैं वहाँ पे ये particularly species पाई जाती है. और इसका distribution जो है वो particularly south महाराष्ट्र, sorry south मध्य प्रदेश और north western महाराष्ट्र and north central महाराष्ट्र. Okay, so जो हमारा Deccan Plateau वाला जो part है मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र का, यहाँ पे ये पाया जाता है जहाँ पे जो ड्राई डेसीडियस फॉरेस्ट हैं वो ज्यादा पाए जाते हैं. उसके साथ साथ जो इसके थ्रेट्स हैं दैट इंक्लूड्स द लॉगिंग ऑपरेशन, यानी कि जो कमर्शियल एक्सप्लोइटेशन के लिए जो ट्रीज को हम कट करते हैं और उनके जो लॉग्स को हैं वो हम कमर्शियली एक्सप्लोइट करते हैं. सो दैट इज वन पर्टिकुलर थ्रेट. अनदर वन इज द बर्निंग एंड कटिंग ऑफ द ट्रीज एंड डैमेज टू द इट्स नेस्ट्स. ओके, सो जो इसके घोंसले हैं उसको जो नेस्ट सॉरी जो इसके घोंसले हैं उसको जो है डैमेज किया जाता है, दैट इज द पर्टिकुलर threat to this particular forest owlet species. Okay, so this is forest owlet. So the next species is white-bellied heron. yani ki ye jo heron hai iska jo pet hota hai yani ki jo iski belly hai that is of white color, that's why it is known as white-bellied heron. It is extremely rare bird found only in 5 to 6 states or 6 sites, not states, 6 sites in Assam and अरुणाचल प्रदेश, यानी कि ये जो है वो पक्षी जो है वो नॉर्थ ईस्ट में पाया जाता है एंड टू साइड्स इन भूटान एंड फ्यू इन म्यांमार. ओके, सो दिस इज एन इंटरनेशनल काइंड ऑफ स्पीसीज बट फाउंड इन वेरी वेरी रेयर साइट्स. इट्स हैबिटेट इंक्लूड रिवर विद सैंड एंड ग्रेवल बार्स एंड इनलैंड लेक्स. सो इन आसाम इट इज पर्टिकुलरली फाउंड इन द आइलैंड्स ऑफ ब्रह्मपुत्र रिवर. ओके, एंड इट्स डिस्ट्रीब्यूशन इंक्लूड्स भूटान एंड नॉर्थ ईस्ट इंडिया to the hills of Bangladesh and North Myanmar. Okay, so particularly north in northeast India and Myanmar and Bangladesh, these are the particular sites where it is found. And the threats include loss and degradation of lowland forests as well as wetlands through direct exploitation and distribution by the disturbance by the humans. Okay, so these are the threats. So particularly UPSC jo hai wo ya to iska habitat puchegi
कि ये कौन से किस टाइप के हैबिटेट में पाया जाता है, या फिर जो है वो इसका डिस्ट्रीब्यूशन पूछेगी। थ्रेट्स जो है वो जनरली काफी कॉमन होते हैं और ऑलमोस्ट फॉर ईच एंड एवरी स्पीसीज, वेदर इट इज एन एनिमल और इट इज अ बर्ड, मोर और लेस द थ्रेट्स आर कॉमन। पर्टिकुलरली कुछ स्पीसीज होती है जिनके कुछ स्पेसिफिक थ्रेट्स होते हैं जिनको हमको अलग से याद रखना होता है। फॉर एग्जाम्पल जो वल्चर्स हैं उनका जो पर्टिकुलर एक थ्रेट होता है डिक्लोफिनाक केमिकल, तो वो एनिमल्स को दिया जाता है टू इंक्रीज द मिल्क प्रोडक्टिविटी। सो इफ द वल्चर्स फीड अपॉन द कैरकस ऑफ सच एन डेड एनिमल देन दीज वल्चर्स कैन गो एक्सटिंक्ट। ओके, जो वल्चर की जो पॉपुलेशन डिक्लाइन होने में जो है वो डिक्लोफिनाक का काफी यूज था। ओके, सो दीज टाइप ऑफ थ्रेड्स बिकम्स पर्टिकुलरली इंडिविजुअल या स्पेसिफिक थ्रेड्स, अदरवाइज जो है वो काफी कॉमन थ्रेड्स होते हैं विच वी शुड रिमेम्बर, बट इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो हमें याद रखना चाहिए। नेक्स्ट इज द बेंगोल फ्लोरिकन। सो दिस इज ऑल्सो अ बिग बट मैजेस्टिक एंड वेरी ब्यूटिफुल बर्ड। सो इट इज अ रेयर बस्टर्ड स्पीसीज दैट इज वेरी नोन फॉर इट्स मेटिंग डांस। ओके, सो जो ये मेटिंग की जो सीजन होती है उसके लिए डांस करता है और उसके लिए ये फेमस है। दिस इज लाइक बस्टर्ड स्पीसीज। एंड नाउ आई वॉन्ट टू आस्क यू अबाउट द अनदर बस्टर्ड स्पीसीज विच इज लाइक फाउंड इन राजस्थान और पर्टिकुलरली डेजर्ट एरिया। सो यू हैव टू राइट दैट नेम ऑफ दैट पर्टिकुलर बस्टर्ड स्पीसीज इन द कॉमेंट सेक्शन। विच इज दैट स्पीसीज? इट इज ऑल्सो वेरी फेमस एंड इट इज ऑल्सो एंडेंजर्ड। ओके, सो अमंग द टॉल ग्रास लैंड सीक्रेटिव मेल एडवर्टाइज देयर टेरिटरीज बाय स्प्रिंगिंग फ्रॉम द ग्राउंड एंड फ्लिटिंग टू एंड फ्रो इन द एयर। सो जो इनके मेल स्पीसीज जो होते हैं वो घास के मैदानों में जो है वो आगे एंड पीछे की तरफ जो है वो मूवमेंट करते हैं और एक तरीके से जो डांस करते हैं ताकि जो फीमेल्स होती है उनको अट्रैक्ट करने के लिए। इनका हैबिटेट जो है वो ग्रासलैंड्स होते हैं। ओके, सो जनरली दिस बस्टर्ड स्पीसीज दे आर फाउंड इन ग्रासलैंड्स एंड विद इंटरस्पर्स्ड स्क्रबलैंड्स। ओके, कुछ झाड़ियां भी होनी चाहिए साथ में। इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो रिस्ट्रिक्टेड है सिर्फ 3 कंट्रीज में, कंबोडिया, इंडिया और नेपाल। ओके, सो इसको हम एनआईसी की फॉर्म में याद रख सकते हैं। ओके, एनआईसी। सो जो भी गवर्नमेंट की मोस्टली जो वेबसाइट्स होते हैं उनके भी लास्ट में जो है वो .NIC होता है, तो हम नेपाल, इंडिया और कंबोडिया याद रख सकते हैं। ओके, सो दिस कैन बी एन एक्रोनिम फॉर दिस। इन इंडिया इट इज फाउंड इन 3 स्टेट्स ओनली, यूपी, असम एंड अरुणाचल प्रदेश। ओके, सो यू शुड रिमेंबर दिस इन्फॉर्मेशन। दिस टाइप ऑफ थिंग्स कैन बी आस्क्ड इन यूपीएससी। द थ्रेट्स इंक्लूड्स ऑनगोइंग कन्वर्जन ऑफ द बर्ड्स इज ग्रास लैंड हैबिटेट्स फॉर वेरियस पर्पज इंक्लूडिंग एग्रीकल्चर एंड इट्स पॉपुलेशन डिक्लाइन। ओके, सो एग्रीकल्चर जो है वो पर्टिकुलरली इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, बेंगोल फ्लोरिकन। सो यू सी दिस बर्ड स्पीसीज वेरी ब्यूटिफुल बट क्रिटिकली इंडेंजर्ड। नेक्स्ट इज द हिमालयन क्वेल। ओके, सो इट इज ऑल्सो वेरी ब्यूटिफुल बट स्मॉल बर्ड स्पीसीज। इट इज प्रिज्यूम टू बी एक्सटिंक्ट सिंस नो रिलायबल रिकॉर्ड्स ऑफ साइटिंग ऑफ दिस स्पीसीज एग्जिस्ट आफ्टर 1876। 1876 के बाद में इसको देखा नहीं गया है इसलिए इसको ऑलमोस्ट जो है वो एक्सटिंक्ट माना जाता है, बट फिर भी जो है यूसीएन ने इसको रेड लिस्ट में क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज की कैटेगरी में लिखा है। इंटेंसिव सर्वे जो है दे आर रिक्वायर्ड एट दिस स्पीसीज इज हार्ड टू डिटेक्ट ड्यू टू इट्स रिलेक्टेंस टू फ्लाई एंड इट्स प्रेफरेंस टू डेंस ग्रास हैबिटेट। सो जो डेंस ग्रास या जो बहुत ही सघन जो घास होती है उसके जो हैबिटेट्स होते हैं वहां पे ये पाए जाते हैं, इसके लिए इनका ऑब्जर्वेशन या जो सर्वे है वो काफी मुश्किल होता है। ओके, इनको देखना भी काफी मुश्किल है। पॉसिबल साइटिंग ऑफ द स्पीसीज वॉज रिपोर्टेड इन नैनीताल इन 2003 और उसकी वजह से ही जो है इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड की कैटेगरी में रखा है, ना कि एक्सटिंक्ट की कैटेगरी में। ओके, सो इट्स हैबिटेट इंक्लूड्स टॉल ग्रास एंड स्क्रब ऑन द स्टीप हिल साइड्स एंड पर्टिकुलरली इन द वेस्टर्न हिमालयाज इट इज फाउंड। इट्स थ्रेट्स इंक्लूड इनडिस्क्रिमिनेट हंटिंग ड्यूरिंग द कॉलोनियल पीरियड अलॉन्ग द हैबिटेट मॉडिफिकेशन। सो जो कुछ जो है वो हैबिटेट मॉडिफिकेशन हो गया उसकी वजह से एक्सटिंक्ट हो गई और कुछ जो है वो ब्रिटिश टाइम पे जो है इसकी हंटिंग की वजह से एक्सटिंक्ट हो गई है। ओके, सो आई होप दैट यू आर अंडरस्टैंडिंग दीज कंसेप्ट्स एंड यू आर एबल टू रिमेंबर द नेम ऑफ दिस स्पीसीज। नेक्स्ट इज पिंक हेडेड डक। ओके गाइस, सो दिस इज हैज नॉट बीन कंक्लूसिवली रिकॉर्डेड इन इंडिया सिंस 1949। इसको 1949 के बाद में नहीं देखा गया है। एंड जो मेल स्पीसीज होती हैं दे हैव अ डीप पिंक हेड एंड नेक फ्रॉम विच द बर्ड डिराइव्स इट्स नेम। ओके, सो यहाँ पे हम देख सकते हैं इनकी जो नेक और जो इसका हेड है वो पिंक कलर का है। इट्स हैबिटेट इंक्लूड्स ओवरग्रोन स्टिल वाटर पूल्स, मार्शेस, स्वैम्प्स। सो जिस तरीके की जो वाटर बॉडीज होती है, जो वेटलैंड्स होते हैं वहाँ पे ही पाए जाते हैं, पर्टिकुलरली जहाँ पे टॉल ग्रास लैंड्स होते हैं। इट्स डिस्ट्रीब्यूशन इंक्लूड्स इंडिया, बांग्लादेश एंड म्यांमार, यानी कि जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया है पर्टिकुलरली वो और बांग्लादेश और म्यांमार। और इसका जो थ्रेट्स हैं दे आर वेटलैंड डिग्रेडेशन। सो वेटलैंड डिग्रेडेशन की वजह से जो है वो स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो रही है, साथ साथ जो है वो इसका हैबिटेट लॉस अलोंग विद द हंटिंग। ओके, सो कोई भी जो स्पीसीज होती है मेनली दीज आर द रीजंस। वन इज द हैबिटेट डिस्ट्रक्शन, अनदर वन इज द डिग्रेडेशन एंड थर्ड वन इज द
hunting. Okay, so these are the main causes. So there is no rocket science in that. Next is the sociable lapwing. So this is also a very important but small and critically endangered bird species. This is also very beautiful, rarely seen. अगर आपको कभी कहीं मिल जाए तो फोटो खींच के जरूर जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट पे सेंड करना ताकि यू कैन बी रिकॉग्नाइज्ड फॉर दिस. ओके, सो इट इज अ विंटर माइग्रेंट टू इंडिया. जनरली इट इज नॉट फाउंड इन इंडिया बट इट माइग्रेट फ्रॉम अदर कंट्रीज. सो दिस स्पीसीज हैज सफर्ड अ सडन एंड रैपिड पॉपुलेशन डिक्लाइन ड्यू टू विच इट हैज बीन लिस्टेड एज क्रिटिकली एंडेंजर्ड. ओके, सो इट्स हैबिटेट इंक्लूड्स फेलो फील्ड्स एंड स्क्रब डेजर्ट्स. ओके, सो या तो जो है वो झाड़ियों वाले जो डेजर्ट होते हैं वहां पे पाए जाते हैं, या जो है वो फेलो फील्ड्स जो होती है यानी कि जो अनुपजाऊ जमीन होती है वहां पे ये पाए जाते हैं. इसका डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो मेनली सेंट्रल एशिया, एशिया माइनर, रूस, इंडिया, इजिप्ट, पाकिस्तान, इन सब कंट्रीज में जो वो पाया जाता है. सो अभी तक हमने जो भी बर्ड स्पीसीज देखी है उसमें सबसे ज्यादा या वाइडली जो स्प्रेड इसका हैबिटेट है वो ये वाली स्पीसीज है. ओके, सो इन इंडिया इट्स हैबिटेट डिस्ट्रीब्यूशन इज रिस्ट्रिक्टेड टू द नॉर्थ एंड द नॉर्थ वेस्ट पार्ट ऑफ द कंट्री. सो इफ यू बिलोंग टू दीज पार्ट्स ऑफ द कंट्री, पर्टिकुलरली राजस्थान, गुजरात एंड पंजाब, इन दीज एरियाज यू कैन फाइंड दिस स्पीसीज. एंड इट्स थ्रेट्स इंक्लूड्स द कन्वर्जन ऑफ हैबिटेट टू एरेबल लैंड. ओके, सो जो फेलो लैंड्स हैं जो लाइक जिसपे खेती नहीं की गई है उन लैंड्स को जो है वो खेती में यूज कर रहे हैं, तो इनका जो है हैबिटेट डिस्ट्रक्शन हो रहा है. साथ साथ जो है इलीगल हंटिंग एंड प्रॉक्सिमिटी टू द ह्यूमन सेटलमेंट. सो दीज आर द रीजंस फॉर इट्स थ्रेट्स. नेक्स्ट इज द स्पून बिल्ड सैंड पाइपर. सो दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग बर्ड. इसकी जो चोंच होती है वो चम्मच के जैसी होती है. ओके, सो दैट्स व्हाई इट्स नेम इज स्पून बिल्ड सैंड पाइपर. सो इट रिक्वायर्स हाईली स्पेशलाइज्ड ब्रीडिंग हैबिटेट. इसका जो ब्रीडिंग हैबिटेट है यहाँ यानी कि जहाँ पे ये अंडे देता है वो वाले एरिया जो है वो हाईली स्पेशलाइज्ड है. ओके, उनकी जो है पर्टिकुलर डिमांड्स है, पर्टिकुलर नीड्स है. सो ये जो है वो एक बड़ा कंस्ट्रेंट है इनकी पॉपुलेशन को कंटिन्यू रखने में या ग्रो करने में. ओके, India is the home to some of the last existing wintering grounds of this species. Okay, so this is not endemically found in India, but it also comes in the winter season from another countries. Okay, इसका जो habitat है, that is particularly the coastal areas with sparse vegetation, जहाँ पे जो है वो vegetation कम होती है, coastal area जहाँ पे पानी भरा होता है. So no breeding record after inland than 7 km from the seashore. तो so, समुद्र तट है उससे 7 km अंदर के बाद जो है वो कोई भी इनका इनकी जो ब्रीडिंग है वो नहीं पाई जाती है. ओके, एंड इट्स डिस्ट्रीब्यूशन इंक्लूड्स ऑब्वियसली द कोस्टल एरियाज ऑफ वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, केरला एंड तमिलनाडु. ओके, दिस इज द प्रीवियस स्पेलिंग ऑफ ओरिसा, नाउ इट इज स्पेल्ड इट एज ओडिशा. कैन यू प्लीज राइट डाउन द स्पेलिंग ऑफ ओडिशा, करेक्ट स्पेलिंग इन द कॉमेंट सेक्शन. नेक्स्ट इज द थ्रेट्स. सो इट्स थ्रेट्स इंक्लूड्स द हैबिटेट डिग्रेडेशन एंड लैंड रिक्लेमेशन एज वेल एज ह्यूमन डिस्टर्बेंस. सो लैंड रिक्लेमेशन का मतलब होता है कि जो समुद्र के जो तट होते हैं वहां से जो हम जो सैंड माइनिंग वगैरह करते हैं दैट इज नॉन एज सैंड रिक्लेमेशन. एंड हैबिटेट डिग्रेडेशन यानी कि जो जो समुद्र तट है उनको हम डिग्रेड कर रहे हैं दैट इज हैबिटेट डिग्रेडेशन. साथ में जो है वो ह्यूमन डिस्टर्बेंस, फॉर एग्जाम्पल फॉर फिशिंग एंड ऑल दीज एक्टिविटीज. ओके, सो दीज आर द थ्रेट्स टू दिस पर्टिकुलर स्पीसीज. बट जस्ट लुक एट दिस बीक, इट्स वेरी ब्यूटिफुल. नो, and last in this category or in this line, the ninth one is the Siberian crane. So this comes from Russia, particularly the Siberian area of the Russia, and it's a large, strikingly majestic migratory bird that comes in winter season to the wetlands of India. Or India mein particularly wetlands kahan hai? Kevladev National Park, Rajasthan. So in Bharatpur, this Kevladev National Park is there, and this species used to come in this place since 2002. Uske baad jo hai wo iski recording कम देखी गई है. ओके, एंड जो पर्टिकुलरली वेटलैंड एरियाज है वो इसका हैबिटेट है, एंड इट्स डिस्ट्रीब्यूशन इज रिस्ट्रिक्टेड अप टू केवलादेव नेशनल पार्क. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड पेस्टिसाइड पोल्यूशन, वेटलैंड ड्रेनेज, डेवलपमेंट ऑफ प्राइम हैबिटेट इनटू एग्रीकल्चरल फील्ड्स एंड सम हंटिंग ऑल्सो. ओके, सो दीज आर इट्स पर्टिकुलरली थ्रेट्स. सो केवलादेव नेशनल पार्क इज ए रामसर वेटलैंड साइट एज वेल एज द मॉन्ट्रेक्यू रिकॉर्ड साइट ऑल्सो. ओके, सो one is the Kevladev National Park, that is the Montrachu record. What is the another one? There are two sites in India, Montrachu records mein jo hai two wetlands hain. So one is this Kevladev National Park, dusra kya hai uska naam aapko jo hai wo comment section mein batana hai. Okay, so I hope that you people have liked this video, and now I need your support in the spreading of this education revolution. जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या जो बाकी स्टेट पीसीएस वगैरह की जो तैयारी कर रहे हैं उन स्टूडेंट्स तक ज्यादा से ज्यादा कंटेंट पहुंचे, इसलिए आई रिक्वेस्ट यू पीपल टू जस्ट गिव अ शेयर टू दिस वीडियो. ऑल्सो क्लिक द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब टू द चैनल.
those who have not yet done. Okay, thank you. Have a nice day.